सबको प्यारा अपना घर। आज सुबह से ही चंपक वन का मौसम बहुत सुहावना था। आकाश में काले काले बादल छाए हुए थे। हवा सभी पशु पक्षियों के तन मन को बेहद आनंदित कर रही थी। लट्टू बंदर घूम घूम कर लट्टू की तरह नाचकर मौसम का मजा लूट रहा था। तभी वहाँ चमकी चिड़िया भी लट्टू की पूंछ पकड़कर फुदकने लगी। सभी मिलकर गाने लगे। मधुमक्खी तथा गपोरी चूहा भी खुश होकर उनके आसपास नाचने लगे। बादल आए हम सब मिलकर नाचे गाए। खूब नहाएंगे हम मिलकर, पानी बरसेगा जब जमकर। छम छमा छम छम, झम झमा झम झम। अब तक बूंदा बूंदी शुरू हो चुकी थी। तभी जंगल के राजा केसरी जी की सवारी आ रही थी। पशु पक्षियों का हुड़दंग सुनकर वे वहां रुक गए। अपनी प्रजा को मस्ती में झूमता गाता देख केसरी जी भी मस्त होकर झूमने लगे। मैं हूँ इस जंगल का राजा, आए मेरे घर मेहमान। बादल आए पानी लेकर, चलो करें उनका सम्मान। अभी यह नाच गाना चल ही रहा था कि बारिश तेज हो गई। सभी पशु पक्षी नाच गाना छोड़ अपने अपने घरों की ओर भागे। बारिश का अपना राग शुरू हो गया। छम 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 आई मैं, जाओ अपने घर जाओ, ज़्यादा अब मत भीगो तुम, घर में जाकर छिप जाओ। सब अपने अपने घर में छिप गए, पर लट्टू बंदर ने अपना घर कभी बनाया ही नहीं था। ऐसे में बेचारा लट्टू क्या करे, पेड़ पर छिपकर बैठ गया, पर फिर भी भीगता ही रहा। ठंड से ठिठुरता हुआ दांत किटकिटाता रहा। बारिश बंद हो गई। लट्टू को जोर का बुखार हो गया। बस इतना बीमार हो गया कि उसमें खुद उठ बैठकर कुछ खाने की भी हिम्मत नहीं बची। चिड़िया का घोंसला उसी पेड़ पर था। उसने उसकी हालत देखी। वह डॉक्टर सुजान हाथी को बुला लाई। हाथी दादा दवाई देकर चले गए। सभी पशु पक्षी लट्टू से मिलने आए। अपने साथियों को आया देखकर लट्टू उठकर बैठ गया। सभी आपस में सलाह करके आए थे। वे चाहते थे कि लट्टू अपना घर बनाए। उसे यह बात समझानी थी, पर कुछ इस तरह के लट्टू को बुरा भी न लगे। सबसे पहले चमकी चिड़िया बोली, लट्टू हमने तुम्हारे लिए एक गीत बनाया है, हम तुम्हें सुनाना चाहते हैं। चिड़िया बोली, मैं हूँ चमकी छोटी चिड़िया, गीत सुनाती तुमको बढ़िया। तिनका तिनका जोड़ कर लाती, अपना घर मैं खुद बनाती। मधुमक्खी बोली, मैं हूँ मधुमक्खी, सब मधुमक्खियों की मैं रानी। अपना छत्ता स्वयं बनाती, उसमें अपना शहद बनाती। चूहा बोला, मैं गपोरी चूहा हूँ, अपने बिल में रहता हूँ। जाड़ा गर्मी या बरसात नहीं किसी से डरता हूँ। लट्टू गीत सुन भी रहा था और मन ही मन समझ भी रहा था। इसके बाद राजा केसरी ने गीत को आगे बढ़ाया। चाहे मैं राजा कहलाऊं, फिर भी अपनी गुफा बनाऊं। तुम भी अब कर दो यह वादा, अपना घर बनाओगे दादा। अपना घर स्वर्ग कहलाए, हर मौसम से हमें बचाए। हर मुश्किल से करता रक्षा, इसलिए यह सबको भाए। यह गीत सुनकर लट्टू बंदर बेहद शर्मिंदा हुआ। उसने सोचा, छोटा सा गपोरी चूहा तक अपने लिए घर बनाता है, फिर मैं ही इतना आलसी क्यों हूँ। यह सोचकर उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने अपने सभी मित्रों से वादा किया। वह बोला, ठीक होते ही मैं भी अपना घर जरूर बनाऊंगा।